एक कप सिरप जो बच्चों के लिए दवा होनी चाहिए थी, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में मौत का सबब बन गई। छोटे बच्चे सिर्फ एक सर्दी खांसी की दवा लेने गए थे, पर उन्हें वापस कभी सांस लेने का मौका न मिला। इन्वेस्टिगेशन में पता चला इस सिरप में था डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, एक ऐसा केमिकल जो इंजन ऑयल में यूज़ होता है। इसका मतलब 500 गुना ज़्यादा जहर था उस सिरप में। कंपनी के ओनर और डॉक्टर को तो गिरफ्तार कर लिया गया है, पर क्या इनके लिए इंसाफ है जो अपने बच्चे खोकर रह गए? एक सवाल अब हम सबसे है, कब तक बच्चे हमारे सिस्टम के गलतियों का शिकार बनते रहेंगे? रेज योर वॉइस फॉर अ सेफ मेडिसिन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।